आज ऐसे ही करती हूँ, आज कढ़ी बनाती हूँ। कढ़ी बनाने की रेसिपी। आज तो बनेगी कढ़ी। A few moments later. गली गली तेरी लाज जली जियो रे बाहुबली। कहाँ घंटा कौन रखा है फ्रिज में? फ्रिज में घंटा कौन रखा था? माँ जी, यूट्यूब ने बताया था कि सभी चीजों को मिक्स करके 1 घंटा फ्रिज में रखते हैं।